लेके आया हूँ, जिसका मकसद ये है कि इस वक्त गिफ्टिंग शुरू हो चुकी है लव बर्ड्स की। लव बर्ड्स के अंदर अगर मैं आपको बताऊँ, 5 ब्लू भी हैं इसके अंदर, 5 ब्लू पेस्टल भी हैं इसके अंदर, अल्बाइनो सप्लेट भी हैं और ब्लू पेस्टल भी इसके अंदर है, पीच फेस भी हैं इसके अंदर और ब्लू फिशरीज भी हैं, बहुत ब्रीडर पेयर्स हैं। ठीक है, अगर ये आपको नज़र आ रहा होगा तो पेयर इसके साथ इस वक्त आपस में बैठे हुए हैं। तो इनकी गिफ्टिंग जो है स्टार्ट कर दी गई है। आपके पास बहुत ही शॉर्ट टाइम है गिफ्टिंग के लिए। जो लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करेंगे, सब्सक्राइबर होंगे हमारे, जो लोग ज़्यादा कमेंट्स करेंगे इसके अंदर, उन लोगों को जो है ये गिफ्टिंग की जाएगी। तो स्टार्ट हो जाए। ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि जो इस हॉबी को प्रमोट किया जाए, न्यू फैंसियर्स को इस हॉबी के अंदर लेके आया जाए, जो लोग इसका शौक़ करना चाहते हैं और उनके पास इतने वसाइल